हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। तो आज 25 नवंबर 2019 की शुरुआत करते हैं करंट अफेयर के साथ। वीडियो को ध्यान से देखिएगा। क्वेश्चन आज के बहुत ही इंपॉर्टेंट तो ही है लेकिन इजी भी है, ठीक है। तो वीडियो थोड़ा सा छोटा होने वाला है आज का, लेकिन हाँ क्वेश्चन आसानी से लर्न हो जाएंगे आपको। बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है आज के। पहला क्वेश्चन है, रिसेंटली यूएस हैज क्लियर्ड द सेल ऑफ विच नेवल गन वर्थ $1 बिलियन टू इंडिया। क्वेश्चन का मतलब है कि अभी हाल ही में अमेरिका ने भारत के लिए ये कौन सी नेवल गन है जिसको बेचने के लिए अप्रूवल दे दिया है। भारत ये नेवल गन $1 बिलियन की मदद से खरीद रहा है। तो इसका नाम है M45। क्या नाम है? M45। ये आपको पिक्चर में जो गन दिख रही है, दिस इज कॉल्ड M45। ये नेवल गन है बेसिकली। ये जो आईएनएस है वहां से और बड़ी बोट से ही इसे ट्रिगर किया जा सकता है। 64 कैलिबर की ये गन है। और भारत कितने पीसेस खरीद रहा है? भारत इसके 13 पीस खरीद रहा है। 13 M45 भारत खरीद रहा है $1 बिलियन की मदद से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिसेंटली इन मलेशिया द लास्ट ऑफ द स्पीसीज ऑफ सुमात्रन राइनो हैज बीन डाइड ऑफ कैंसर। व्हाट वाज हर नेम? क्वेश्चन का मतलब यह है कि अभी हाल ही में मलेशिया की आखिरी सुमात्रन राइनो की डेथ हो गई है। इसका नाम क्या था? इसका नाम था ईमान। क्या नाम था? ईमान। सेकंड वन इज द करेक्ट आंसर। ईमान की डेथ हो गई। 25 साल की थी ईमान। ईमान की अभी मृत्यु हो गई मलेशिया में। आपको बता दूं, मलेशिया की ये आखिरी सुमात्रन राइनो थी। लेकिन पूरे वर्ल्ड में अगर बात करी जाए तो पूरे वर्ल्ड में सुमात्रन राइनो सिर्फ और सिर्फ 80 बचे हुए हैं, 80। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिसेंटली हु हैज बिकम द फर्स्ट हिंदू टू बी द फेडरल मिनिस्टर ऑफ कनाडा। अभी हाल ही में कनाडा की पहली हिंदू मिनिस्टर कौन बनी है? तो हिंदू संघीय मंत्री अभी हाल ही में बनी है। इनका नाम है अनीता इंदिरा आनंद। अनीता इंदिरा आनंद। फर्स्ट वन इज द करेक्ट आंसर। ये मिनिस्टर ऑफ पब्लिक सर्विसेज एंड प्रोक्योरमेंट बनी है। कौन सा मंत्रालय इनको दिया गया है? फिर से सुनिए एक बार ध्यान से। मिनिस्टर ऑफ पब्लिक सर्विसेज एंड प्रोक्योरमेंट। और कनाडा की कैपिटल क्या है? कनाडा की कैपिटल है ओटावा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिसेंटली इन विच सिटी सेंट्रल बोर्ड ऑफ डायरेक्ट टैक्सेस इनॉग्रेटेड द वेब पोर्टल फॉर एक्सचेंज ऑफ इंफॉर्मेशन ऑन इनकम टैक्स वेबसाइट। आपसे कह रहा है अभी हाल ही में सेंट्रल बोर्ड ऑफ डायरेक्ट टैक्सेस ने ये कौन सा शहर है जहां से एक वेब पोर्टल इनॉग्रेट किया है जिसके तहत ये अपनी जितनी भी ऑफिशियल इंफॉर्मेशन होंगी इनकम टैक्स से रिलेटेड वो सारी ये शेयर करेंगे। तो इस वेबसाइट का उद्घाटन किया प्रमोद चंद्र मोदी ने नई दिल्ली से। सेकंड वन इज द करेक्ट आंसर, नई दिल्ली से। प्रमोद चंद्र मोदी ने क्यों इसका इनॉग्रेशन किया? ऑब्वियसली सीबीडीटी के चेयरपर्सन वही हैं, पीसी चंद्र मोदी। पीसी मोदी। और पीसी मोदी ने किसको सक्सीड किया था? इन्होंने इससे पहले सक्सीड किया था सुशील चंद्र को। तो सुशील चंद्र का ट्रांसफर हो गया अब इलेक्शन कमीशन में और प्रमोद चंद्र मोदी सीबीडीटी के नए चेयरपर्सन बन गए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिसेंटली कैलाश जोशी पास्ड अवे। अभी हाल ही में कैलाश जोशी का निधन हो गया। ही वॉज द फार्मर चीफ मिनिस्टर ऑफ विच स्टेट। किस राज्य के चीफ मिनिस्टर रह चुके थे ये कैलाश जोशी, जिनका अभी हाल ही में निधन हो गया? तो आपको ध्यान रखना है, ये मध्य प्रदेश के चीफ मिनिस्टर थे जिनका अभी हाल ही में निधन हो गया। 91 साल की उम्र में इनका निधन हुआ है। इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी थी भोपाल। एक चीज और, एक क्वेश्चन आपसे और ये पूछ सकता है कि ये जो कैलाश जोशी हैं कौन सी पॉलिटिकल पार्टी से बिलोंग करते थे? ये बीजेपी से सांसद थे, बीजेपी से। और इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी भोपाल थी। भोपाल अभी किसकी कॉन्स्टिट्यूएंसी है? ये है प्रज्ञा ठाकुर। और मध्य प्रदेश में अभी करेंटली सरकार किसकी है? यहाँ पर कांग्रेस की सरकार चल रही है, ध्यान रखिएगा, कमलनाथ की सरकार है। हरियाणा में खट्टर सरकार फिर से आ गई है। अरुणाचल प्रदेश में वाईएस जगनमोहन रेड्डी की सरकार है। उत्तर प्रदेश में योगी आदित्यनाथ की सरकार है। ध्यान रखना है आपको, योगी आदित्यनाथ की सरकार ने अभी हाल ही में गोरख में, पिपराइच में एक नया पावर प्लांट इनॉग्रेट किया है जिसमें शुगर केन से इथेनॉल में कन्वर्ट किया जाएगा शुगर केन का जो जूस होगा। ओके, तो एक दिन में उसका जो पोटेंशियल है वो है कि 50,000 किलो गन्ने को एक साथ कन्वर्ट किया जा सकता है इथेनॉल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिसेंटली माइक्रोसॉफ्ट ग्रांटेड लाइसेंस टू एक्सपोर्ट मास मार्केट सॉफ्टवेयर टू विच कंपनी। क्वेश्चन का मतलब यह है कि अभी हाल ही में माइक्रोसॉफ्ट ने किस कंपनी को मास मार्केट सॉफ्टवेयर एक्सपोर्ट करने का लाइसेंस दे दिया है? तो माइक्रोसॉफ्ट ये लाइसेंस एक्सपोर्ट करेगा हुआवी को। और हुआवी कहाँ की कंपनी है? हुआवी चाइनीज कंपनी है, चाइना की कंपनी है। इसका हेडक्वार्टर है शेनजिन, शेनजिन। और हुआवी के सीईओ कौन है? हुआवी के सीईओ हैं रेन जेंगफी। क्या नाम है? यहां पर मैं लिखता हूं रेन जेंगफी। और हुआवी को एस्टैब्लिश किया गया था 1987 में। आपको बता दूं,
हुआवी दुनिया का दूसरे नंबर का सबसे बड़ा मोबाइल स्मार्टफोन मैन्युफैक्चरर बन गया है अभी कुछ टाइम पहले ही। नंबर 1 पे कौन है? नंबर 1 पे है सैमसंग। नंबर 2 पे हुआवी आ गया। वैसे एप्पल नंबर 2 पे था, लेकिन एप्पल अब चला गया नंबर 3 पर। तो मैं बात कर रहा था मास मार्केट सॉफ्टवेयर की। ये जो मास मार्केट सॉफ्टवेयर है, ये एक तरीके का ऐसा इंटरफेस है जहां पर ऑनलाइन शॉपिंग के ऑप्शन दिए जाते हैं। तो माइक्रोसॉफ्ट है इस तरीके के लाइसेंस मास मार्केट सॉफ्टवेयर के एक्सपोर्ट करेगा किसे? हुआवी कंपनी को। और फिलहाल माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ कौन है? ये है सत्य नडेला। सत्य नडेला। अगला क्वेश्चन है विद इन द कंट्री। आपसे कह रहा है ये आज की सबसे बड़ी न्यूज है। भारत सरकार देश के अंदर कितने नए प्लास्टिक पार्क इनॉग्रेट करेगी? तो भारत सरकार देश में 6 नए प्लास्टिक पार्क बनाएगी। आपको बता दूं इसके लिए जो लोकेशंस हैं ये कौन कौन सी हैं? आसाम, मध्य प्रदेश, उड़ीसा, तमिलनाडु और झारखंड। ये 5 लोकेशन है। अब आप बोलोगे 6 6 बनने हैं। एमपी में एक और बनेगा प्लास्टिक पार्क। ऑलरेडी एमपी में एक प्लास्टिक पार्क है, ओके, जो कि फंक्शनल है। तो उसे अभी कुछ टाइम पहले बनाया था, उसका रेनोवेशन इसमें एडेड है। तो साथ में इन 5 जगहों पर 6 प्लास्टिक पार्क बनाए जाएंगे। ये प्लास्टिक पार्क होंगे क्या? यहाँ पर ऑब्वियस सी बात है, प्लास्टिक को रिसाइकल किया जाएगा और इसमें एक बहुत बड़ा रोल होगा। इस पूरे प्रोजेक्ट को एक तरीके से मॉनिटर और लीड कर रही है मिनिस्ट्री ऑफ केमिकल एंड फर्टिलाइजर। ये जो प्लास्टिक पार्क की स्कीम है, 6 प्लास्टिक पार्क की स्कीम है, इसको लॉन्च किया है सदानंद गौड़ा ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है रिसेंटली इंडियन साइंटिस्ट आइडेंटिफाइड विच प्रोटीन विच हेल्प इन इंक्रीजिंग इंसुलिन एक्शन इन ओबेसिटी इंड्यूस्ड डायबिटीज। क्वेश्चन का मतलब यह है कि अभी हाल ही में भारत के वैज्ञानिकों ने ये कौन सा प्रोटीन है इसका पता लगा लिया है। ये डिस्कवर किया है प्रोटीन जिसकी मदद से शरीर में जो डायबिटिक पेशेंट होते हैं उनके शरीर में इंसुलिन की मात्रा को बढ़ाया जा सकता है। तो इसका नाम है सेक्रेटागोगिन। क्या नाम है? सेक्रेटागोगिन। तो सेक्रेटागोगिन नाम का ये प्रोटीन डिस्कवर किया गया है इंडियन साइंटिस्ट के थ्रू। आपको बता दूं डाइजेस्टिव सिस्टम जो हमारा होता है इसमें हमारे कितने हार्मोन होते हैं? 2 हार्मोन होते हैं। एक होता है इंसुलिन और दूसरा होता है ग्लूकेगॉन। इंसुलिन का काम होता है ये शुगर को ग्लूकोज में कन्वर्ट करता है हमारी बॉडी के। या फिर आप बोल सकते हो कि हमारी बॉडी का जो शुगर लेवल होता है उसको कंट्रोल करने का काम करता है इंसुलिन। और ग्लूकेगॉन क्या करता है? ग्लूकेगॉन इंसुलिन के बनाए हुए ग्लूकोज को स्टोर करने का काम करता है। ये हमारी बॉडी को जब जरूरत होती है, जब हमारी बॉडी थक रही होती है, वीक फील कर रही होती है या डिहाइड्रेट हो रही होती है, उस टाइम पर हमारी बॉडी में ग्लूकोज सप्लाई करने का काम करता है ग्लूकेगॉन। तो ये 2 हार्मोन बेसिकली यूज होते हैं हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है recently the government of India approved how many proposals for setting up state cancer institutes and tertiary care cancer centers in the country। क्वेश्चन का मतलब यह है कि अभी हाल ही में भारत सरकार ने स्टेट कैंसर इंस्टीट्यूट और टर्टियरी केयर कैंसर सेंटर्स को बनाने के लिए कितने प्रपोजल को मंजूरी दी है? या फिर आप बोल सकते हो भारत सरकार ऐसे कितने स्टेट कैंसर इंस्टीट्यूट बनाएगी? भारत सरकार ऐसे 35 कैंसर केयर इंस्टीट्यूट बनाएगी पूरे भारत भर में। ये टर्टियरी का मतलब क्या है? टर्टियरी का मतलब 3rd स्टेज के जो कैंसर है उनसे भी प्रोक्योर किया जाएगा भारत में। तो ऐसी टेक्नोलॉजी को लाया जा रहा है और उसके लिए 35 सेंटर पूरे भारत में बनाए जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है रिसेंटली इन विच सिटी ऑफ हरियाणा द न्यू जेन मोबिलिटी समिट 2019 इज बीइंग हेल्ड। अभी हाल ही में 2019 के न्यू जेन मोबिलिटी समिट को हरियाणा में कहां पर इनॉग्रेट करने की बात कही गई है? तो इस बार इसको इनॉग्रेट किया जा रहा है हरियाणा के मानेसर डिस्ट्रिक्ट में। और आपको बता दूं ये जो न्यू जेन मोबिलिटी समिट है ये किससे एसोसिएटेड है? ये ऑटोमोबाइल से एसोसिएटेड है। ऑटोमोबाइल, आप देख ही रहे हो कि भारत में ऑटोमोबाइल सेक्टर बिल्कुल डाउन हो गया है, पूरा स्लो डाउन चल रहा है ऑटोमोबाइल सेक्टर में। तो उसकी बेहतरी के लिए, उसके बेटरमेंट के लिए यहाँ पर बहुत सारी मल्टीनेशनल कंपनीज इस मोबिलिटी समिट को ज्वाइन करेंगी। और भारत सरकार का मेन कंसर्न इसमें यही होगा कि किस तरीके से ऑटोमोबाइल सेक्टर को ऊपर बढ़ाकर लाया जाए। कुछ टाइम पहले आपको ध्यान रखना है जब ये स्लो डाउन आया था मार्केट में तो मारुति ने हरियाणा के अपने 2 प्लांट्स को 2 दिन के लिए बंद रखा था। मारुति ने 7 और 8 सितंबर 2 दिन के लिए अपना मानेसर का प्लांट और गुड़गांव का प्लांट, जिसको गुरुग्राम बोलते हैं, इन दोनों जगह के प्लांट को बंद रखा था 2 दिन के लिए। ध्यान रखना है, आपसे पूछेगा ये कौन सी ऑटोमोबाइल कंपनी है भारत की
जिसने पूरे सितंबर माह में मैन्युफैक्चरिंग नहीं करी, पूरे सितंबर मंथ के लिए बंद रखी, ये ऑटोमोबाइल कंपनी है अशोक लीलैंड। अशोक लीलैंड जो ट्रक बनाते हैं, इनका हेडक्वार्टर है चेन्नई। और अशोक लीलैंड के सीईओ कौन है? ये हैं विनोद दसारी। विनोद दसारी। तो ये जो न्यू जेन मोबिलिटी समिट होने जा रहा है, ये कब से कब तक होगा? ये होगा 3 दिन का इवेंट, 27, 28 और 29 नवंबर को। आई होप सभी क्वेश्चन आपको क्लियर हो गए होंगे। फर्दर कोई भी डाउट है तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अन अकेडमी पर लाइव क्लासेस के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं अगर आप एसएससी के किसी की भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, चाहे वो सीपीओ हो, सीजीएल हो, सीएचएसएल हो। यहाँ पर डेली करंट अफेयर का क्रैश कोर्स भी मैं चलाता हूँ, एमसीक्यू का क्रैश कोर्स भी मैं चलाता हूँ और साथ ही साथ जीएस का क्रैश कोर्स भी आपको मिल जाएगा। So if you are not able to score over their GS in any one day examination, then you have to join that particular course over Unacademy. This is my referral code. अगर आप इसका यूज करते हैं वरुण 777 का, तो आपको 10% का फ्लैट डिस्काउंट Unacademy पर मिल जाएगा। थैंक यू सो मच, हैव अ नाइस डे, टेक केयर, बाय बाय। पढ़ाई करते रहिए और अपना ध्यान रखिए।